मिस्टर रुद्र, आपको राधा याद कर रही है, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर रुद्र, आपको राधा याद कर रही है, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर रुद्र, आपको राधा याद कर रही है, प्लीज पिक अप द फोन। सो हे गाइस, अगर आपको भी इसी तरह के अपने नाम की रिंगटोन की वीडियो बनाना है तो मुझे कमेंट सेक्शन करके बता देना अपना नाम, आपका नाम। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। इससे क्या होगा, जब भी आपके नाम की रिंगटोन की वीडियो अपलोड करूंगा आपको नोटिफिकेशन जाएगा, आप रिंगटोन डाउनलोड कर लोगे।